हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग. जय स्वामीनारायण. ऑल ऑफ यू वेलकम टू क्लास 3 इन आत्मीय ग्रीन स्कूल. माय नेम इज़ प्राजक्ता एंड आई एम योर मैथ्स टीचर. सो नाउ लेट्स वी विल स्टार्ट लेसन नंबर 5, मल्टीप्लिकेशन. सो व्हाट इज़ द टॉपिक ऑफ टूडेज? अवर टूडेज टॉपिक इज डिस्ट्रीब्यूटिंग प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन. बट बिफोर स्टार्टिंग अवर टॉपिक, फर्स्ट वी विल सी what you had learned in the last classes. So what you had learned in the last classes, student? We had learned first table from 2 to 10. हमने क्या किया है, टेबल पढ़े थे 2 से लेकर 10 तक. Then next topic, property of multiplication. How many property of multiplication? 4 property of multiplication. Then next topic, multiplication without regrouping. Multiplication without regrouping. In this topic, we had learned 2 or 3 digit number multiply by 1 digit number. Then multiplication with regrouping. In this topic, we had learned 2 or 3 digit number multiply by 1 digit number. Then next topic is multiplying by 10, 20, 30 up to 90. Whenever you multiply 10, 20, 100 and 90, first you multiply which is the number, means 1, 2, 3 and up to 9. Then you put 0 in the right side. Then multiply by 100, 200 up to 900. In this example, we will be multiply first which is the number 1, 2 up to 9. Then after we will be put 20 in the right side because in 100 have a 20. Then multiplying 1000, 2000, 3000 up to 9000. In this example also same, first you multiply 1, 2, 3 up to 9, then after you put 30 in the right side of the number. Then next you had learned about the story sum. Now our today's topic is distributing property of multiplication over addition. But before starting our topic, first I will show you one video about the distributive property of multiplication over addition.
I hope all of you nicely understood about the distributive property of multiplication over the addition, and all of you nicely enjoying video. So now let's we'll start our topic. Count the total number of dots in each case and fill in the box. So this is the one box and here is how many dots. Look at there. This is called row. This is called row. So how many row? 1, 2, 3. कितने row है students? 3. 1, 2, 3. इसको हम बोलते हैं row. So how many row? 1, 2, 3 row have. Okay. Then how many dots? एक row में कितने dots है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. कितने dots है one row में? 9 dots है. So we will be multiply 3 into 9, क्योंकि 3 row है और 3 में row में कितने dots है? 9. So we will be do multiplication 3 into 9. So after multiply 3 into 9, we will be get 27. Now look at in second box. How many row? 3 row. 1, 2, 3. How many row? 3 row. Now we are divided this row. Okay, हमने अब क्या किया है? इस row को divide किया है, इस dot को divide किया है. First row में हमने कितने dot लिए है? 1, 2, 3, 4 and second में लिए है 1, 2, 3, 5. So, how many row? 3 row. 3 into 4. First, इसमें कितने dots है? 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 and 1, 2, 3, 4. So, we will multiply 3 into 4. Now, look at here. Now, here how many? 1, 2, 3, 4, 5. एक रो में कितने डॉट्स है? 5 डॉट्स है. और कितने रो है? 3. सो हम क्या करेंगे? 3 into 5. नाउ 3 into 4 हाउ मच? 12 + 3 into 5 15. और इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा? 27. ओके, नाउ नेक्स्ट. नाउ हियर आल्सो हाउ मेनी रो? 1, 2 एंड दिस इज 3 row. Okay. So now in first row, how many dot they are taking? 2. यहाँ पे कितने dots है? 2 dots है. एक row में कितने dots है? 2 dots है. 1, 2, 1, 2 and 1, 2. So we will be multiply 3 into 2. 3 row है और उसमें कितने dots है? हर एक इसमें 2 dots है. Now here also 3 row. कितने row है? 3 row है. इसमें कितने dots है? 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. How many? 7. Now we will be multiply 3 into 7. Now 3 into 2. How much? 6. So यहाँ पे कितने dots है? 6 है. Now 3 into 7. How much? 21. So यहाँ पे कितने dots है? 21. 6 + 21, 27. Now in fourth box, here I have a 1, 2, 3, 1, 2, 3 and 1, 2, 3. कितने row है? 3 row है. और हर एक row में कितने dots है? 3 dots है. So we will be multiply 3 into 3. Now here also 3 rows and एक row में कितने dots है? 1, 2, 3, 4, 5 and 6. कितने है? 6 है. ऐसे 6 कितने rows है? 3 है. So we will be multiply 3 into 6. So 3 into 3, 9 and 3 into 6, 18. 9 + 18, 27. क्या है? हर एक इसमें कितने हैं dots? 27 है. सिर्फ हमने क्या किया है? जो large वाला number है means 9, उसको हमने क्या किया है? Divide किया है. What? We are dividing this 9 number. Now look at there. Did you get equal number of dots in each case? Therefore, now 3 into 9 = 3 into 4 + 3 into 5 = 12 + 15 = 27. This is now 3 into 2 + 3 into 7 = 6 + 21 = 27. This one. And now 3 into 3
plus 3 into 6 equal to 9 plus 18 equal to 27, this one. Okay, now next. Here we can distributing multiplication over the addition. This is distributing property of multiplication over the addition. उसको ही हम क्या बोलते हैं? Distributing property of multiplication. क्यों कहते हैं? हमने क्योंकि क्या किया है? ये जो 9 नंबर है उसको दो नंबर में डिवाइड किया है और इसके साथ मल्टीप्लाई किया है. So whenever you have a difficult multiplication, split the bigger number to make a thing easier. अगर आपको कोई भी एक सम आ गया और वो क्या है बिग है और उसको हमें सॉल्व करना है, तो हम क्या करेंगे? उस नंबर को डिवाइड करेंगे. ओके, सो नाउ लुक एट हियर. 8 इंटू 12, हम 12 को लिख सकते हैं 10 प्लस 2 मतलब क्या आता है? 12. सो नाउ वी विल बी मल्टीप्लाई. फर्स्ट क्या करेंगे? 8 इंटू 10, 8 को 10 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये बीच का लुक एट देयर 8 10 प्लस 2 हियर मल्टीप्लीकेशन सा. नाउ व्हाट वुड बी डू? फर्स्ट वी विल बी मल्टीप्लाई 8 इंटू 2. क्या किया हमने? 8 इंटू 10 किया है. अभी यहाँ पे कौन सा साइन है बीच में? प्लस का साइन है, तो हम यहाँ पे प्लस का साइन देंगे. अभी क्या करेंगे? 8 इंटू टू. नाउ 8 इंटू 10 80 एंड 8 इंटू 2 16. सो वी विल बी गेट 96. ओके, नाउ इन नेक्स्ट 9 इंटू 15 इक्वल टू 9. क्या किया अभी? 9 इंटू 15 है. अभी हमने क्या किया है? 15 को कन्वर्ट किया है, तो क्या करेंगे? 9 इंटू 10 प्लस 5. हम 15 को लिख सकते हैं 10 प्लस 5. यस, नाउ वी विल बी डू मल्टीप्लीकेशन. 9 इंटू 10, 9 इन ये वाला साइन 10, नाउ ये बीच वाला साइन प्लस का 9 इंटू 5. 9 इंटू 10 90 एंड 9 इंटू 5 45. सो वी विल गेट 135. कितना मिल गया? 135. नाउ लुक एट हियर आल्सो वन एग्जांपल. 7 इंटू 12, क्या लिया है? 7 इंटू 12. फर्स्ट 12 कैन बी रिटर्न एज, 12 को हम लिख सकते हैं 10 प्लस 2. लुक एट देयर, 7 इंटू 12 इक्वल टू 7 इंटू 12 को हमने डिवाइड किया है 10 इंटू 2. नाउ 7 इंटू 10 70 प्लस 7 इंटू 2 40. नाउ आफ्टर डूइंग मल्टीप्लीकेशन वी विल गेट 84. 12 इज आल्सो 9 प्लस 3. 12 को हम लिख सकते हैं 9 प्लस 3, 8 प्लस 4, 7 प्लस 5 और 6 प्लस 6 एंड सो ऑन. हम 12 को ऐसे भी लिख सकते हैं. सो लुक एट देयर, 7 इंटू 12 इक्वल टू 7 इंटू 9 प्लस 3, सो इक्वल टू 7 इंटू 9. फर्स्ट हमने क्या लिया है? 7 इंटू 9, देन प्लस, देन 7 इंटू 3, आफ्टर मल्टीप्लाई 7 इंटू 9 63 प्लस 7 इंटू 3 21, वी विल गेट 84. 7 इंटू 12 इक्वल टू 7 इंटू 8 प्लस 4. 12 को क्या लिखा है हमने? 8 प्लस 4. नाउ वी विल बी डू मल्टीप्लीकेशन. 7 इंटू 8, 7 इंटू 8, देन प्लस साइन, देन 7 इंटू 4 इक्वल टू 56 प्लस 28, वी विल बी गेट 84. नाउ 7 इंटू 12 इक्वल टू 7 इंटू 7 प्लस 5. अभी 12 को कैसे लिखा है हमने? 7 प्लस 5. नाउ वी विल डू मल्टीप्लीकेशन. 7 इंटू 7, 7 इंटू 7, देन प्लस साइन, देन 7 इंटू 5, 7 इंटू 5. नाउ 7 इंटू 7 49, देन प्लस साइन एंड 7 इंटू 5 35. सो आफ्टर डूइंग एडिशन वी विल बी गेट 84.
बट लुक एट देयर इन एग्जाम्पल, हमने क्या किया है, जो 10+2 लिया है उसको हमने क्या किया, इजीली हो गया, क्योंकि अकॉर्डिंग टू रूल आफ्टर मल्टीप्लाई 10, सो हमने क्या किया, पहले 7 को 1 के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और 10 पुट कर दिया, तो ये क्या हो गया, हमारे लिए इजी हो गया। वी सी दैट द आंसर इज सेम इन ऑल, सब में आंसर क्या है, सेम है, बट द सिंपलेस्ट एंड मोस्ट यूजफुल वे टू डू इट इज टू राइट 12 एज 10+2। हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, लेकिन 10+2 किया, ये क्या हो गया, हमारे लिए इजी हो गया। आई होप ऑल ऑफ यू नाइसली अंडरस्टूड। नाउ एक्सरसाइज 5.7 विल बी सॉल्व इन द आवर नेक्स्ट पीरियड। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।